Good morning, dear students. Once again, welcome in the physics lecture. As you know, already we have completed two derivations for electric field for the dipole at axial and equatorial position. So, last lecture we have studied electric field due to dipole. I will call this to be number 1, E axial. Dipole is here, minus Q, plus Q, and suppose my point P is at a distance R from the center of the dipole. This will be my R. This will be of course 2a, so this will be a, so this will be r minus a, and this will be r plus a. Getting my point? So I was getting formula to be E axial P upon, okay, and actually it was 2p now. 2p, 2 cos theta is equal to 2p upon 4 pi epsilon r cube, and E equatorial that was this diagram I have drawn over there. This will have minus q plus q. This will be the distance r. This will be a, this will be a, so that this will be root of r square plus a square, and here the point P. So here E and E, so E cos theta, E cos theta, 2 E cos theta. So that was formula P upon 4 pi epsilon r. And from that we have studied that what is the relation between the axial field and equatorial field? 2 into equatorial. Axial is equal to 2 into equatorial. Like that we have seen. Okay, now there will be many problems in your model. So I will suggest you go for the problems in your model and try to solve them. Okay? They are very simple. Just you have to use this formula, and by using the formula, you will be able to solve the problems in the model. So beta, today we will go for first of all very important and very new concept for you, that is called as charge density. Charge density. So beta, in general, what is meant by density? So density gives you the idea about anything, how much it is populated. Means what? In geography we are getting population density. That means the population of human being. In our mechanics we are taking linear mass density. That is how much mass is there for unit length. Areal mass density, how much mass is situated on that given area. Volume mass density. That is our mass density, density, mass upon volume. Like that, same, any body, when it will get charged, okay? So, there are three types in which charge can be deposited on the body. First is, suppose there is a conductor of length L, okay? So, there is a conductor of length L. And suppose I have charged it with positive charge. Then in the conduction or induction, you have studied them. Charge L uniformly distributed. So if L is the length of the conductor and Q is the charge, L is the length of the conductor and Q is the charge, then you can calculate how much charge per unit length. There is how much charge for the unit length, that you can calculate.
any given plate. Plate, you know, plate. Surface. So suppose there is a surface like this. Okay. There's a plate. A very thin plate. And suppose I have deposited some charge. What is the area of the plate? A is the area of the plate. A, area of the plate. And this is the charge, plus or minus. Okay. So in this case, what you will observe? You will try to get the value of charge which is deposited per unit period. Charge per unit period. Okay? So, and number three, suppose you are having one sphere or cube, anything, no problem. And its volume is V. And there is a charge in the sphere or on the sphere. Okay? All over, sorry, there are many things. It's a sphere. So here is the charge. So depending on that, we get the three types. Okay? First one, we get linear charge density. What we get is their charge density. It is denoted by lambda. L kya hai? Length of the conductor. Q kya hai? Charge density. A ko kya bola maine? Area of surface. Aur B ko maine kya bola hai? Volume. So in this case, this will be linear. Second will be here. Here I will be going for surface charge density. So then, sigma. It is called as sigma. Okay, and last thing, number three, this is called as volume charge density. This is called as volume charge density. But that is denoted by rho. How is denoted? It is denoted by rho. So, one by one, we will try to get the idea. Suppose it is a small wire and charge is deposited on the wire. Total charge is Q and length is L. So charge per unit length will be Q by L. Okay, but here while doing that we will make equal number of infinite components of that length. So, if the L is the total length, then delta L, dl will be your small component, one component of that length. ऐसे कितने बनाए बेटा? बहुत बनाए, infinite number of components हमने बनाए. Okay, so that will be come out to be linear charge density. तो हम क्या लिखेंगे? Linear charge density के लिए डिफाइन करेंगे लीनियर चार्ज डेंसिटी मानो आपका चार्ज पर यूनिट लेंथ उसका डेफिनेशन क्या होगा डेफिनेशन विल बी सिंपल इट इज द चार्ज पर यूनिट लेंथ लीनियर चार्ज डेंसिटी क्या बन जाएगा आपका चार्ज पर यूनिट लेंथ बन जाएगा हो गया दूसरा जाते हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी में वही करते हैं अभी एक सरफेस दिया है अपन को हाउ मच चार्ज है डिपॉजिटेड ऑन दैट सरफेस दैट विल बी गिवन बाय द
सरफेस चार्ज डेंसिटी, तो हम क्या बोल सकते हैं चार्ज पर यूनिट सरफेस एरिया, चार्ज पर यूनिट सरफेस एरिया। अगर अगर आपको वॉल्यूम दिया है तो यहां पे क्या है चार्ज क्यू है, एरिया ए है, तो छोटे छोटे स्मॉल एरिया कंपोनेंट बना दिए मैंने, तो डी क्यू एंड डी ए, डी क्यू विल बी द चार्ज ऑन दैट स्मॉल कंपोनेंट ऑफ एरिया डी ए, टोटल चार्ज विल बी इंटीग्रेशन। ओके, यहाँ पे इंटीग्रेशन ज्यादा नहीं करते हैं, लेकिन आपको अगर देखना है तो वैसे देख सकते हैं। तो पहले हम डिफाइन करके ले लेते हैं। ओके, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी क्या हो जाएगा आपका चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम, बराबर? ठीक है, तो अगर ये ऐसा बन गया तो मैं लिख कैसे लिख सकता हूँ, अभी चार्ज अपॉन लेंथ, चार्ज अपॉन एरिया, चार्ज अपॉन वॉल्यूम, चार्ज पर यूनिट लेंथ, चार्ज पर यूनिट एरिया, चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम। तो उसके लिए वॉट मिलता है एसआई यूनिट, एसआई यूनिट, एसआई यूनिट क्या बन जाएगा चार्ज कितना है कूलम डिवाइडेड बाय लेंथ, सो इट विल बी कूलम पर मीटर। सीजीएस यूनिट, सीजीएस यूनिट क्या बन जाएगा बेटा कूलम पर सेंटीमीटर। इसका एसआई यूनिट क्या बन जाएगा, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट है, यू हैव टू नोट इट डाउन, एसआई यूनिट इसका क्या बन जाएगा कूलम पर मीटर स्क्वायर, एंड सीजीएस यूनिट क्या बन जाएगा कूलम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका एसआई यूनिट क्या बन जाएगा कूलम पर मीटर क्यूब, और इसका सीजीएस यूनिट क्या बन जाएगा कूलम पर सेंटीमीटर। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो हमने सीखा इसके यूनिट का। फॉर्मूला कैसे बनेगा, फॉर्मूला बनाने के लिए तो सीखना पड़ेगा कैसे क्या, समझ गए इसका फॉर्मूला बनाने के लिए। तो फॉर्मूला कैसे बनेगा, फॉर्मूला लैम्डा इज इक्वल टू डी क्यू बाय डी एम, दिस इज द फॉर्मूला फॉर लीनियर चार्ज डेंसिटी लैम्डा, सिग्मा व्हाट विल हैपन विद सिग्मा डी क्यू बाय डी ए, एंड व्हाट विल बी द फॉर्मूला फॉर रो डी क्यू बाय डी वी। तो फिर से हम सीखते हैं, हमने तीन चार्ज डेंसिटी सीखा है, तीन चार्ज डेंसिटी में क्या है, एक आता है आपका लीनियर चार्ज डेंसिटी, ओके, तो कितना आता है चार्ज पर यूनिट लेंथ, इस लेंथ पे टोटल चार्ज हमने क्यों रखा है, तो लीनियर चार्ज डेंसिटी डिनोटेड बाय लैम्ब्डा, क्या सीखेंगे चार्ज पर यूनिट लेंथ, ऐसा रेट कितना हो जाएगा कूलम पर मीटर स्क्वायर, सीजीएस यूनिट कूलम पर, सॉरी कूलम पर मीटर, सीजीएस यूनिट कूलम पर सेंटीमीटर, सिग्मा यहाँ पे बन जाएगा आपका वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम वी बन गया, तो चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम कैसे लिखेंगे, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी सिग्मा रो चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम, ऐसा लिखेंगे क्या है कूलम पर मीटर स्क्वायर, सीजीएस यूनिट है कूलम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, रो विल बी डी क्यू बाय डी वी, गेटिंग माय पॉइंट। सो आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, आफ्टर दिस वी विल एक्चुअली गो हाउ टू गो फॉर कैलकुलेटिंग, मीन्स हाउ टू कैलकुलेट actual linear surface and volume charge density, it's very important VVIMP, because it will be very useful, very much useful in your boss data, so I will suggest you to make it VIMP so that it will be helpful for you for solving the problems in the boss data.
applying the Gauss theorem, whatever the problems we will solve. So you will get the idea of solving those problems. So I will suggest you to go on this topic. बन गया बेटा, अभी आगे जाओ। अबे आगे भी इसका क्या करें? आगे भी इसको कैसे कैलकुलेट करें? वो दिखाते हैं, हाँ? इसको बनाते हैं जनरल मेथड ऑफ कैलकुलेटिंग चार्ज डेंसिटी। जनरल मेथड ऑफ कैलकुलेटिंग चार्ज डेंसिटी मींस व्हाट? How one is calculated? Okay. तो पहले लेते हैं linear charge density. पहले लेते हैं अपना linear charge density. So consider body of length L. यहाँ पे लिख देते हैं और यहाँ पे सपोज प्लस माइनस फंक्शन लिख सकते हैं, सपोज़ देयर इज चार्ज q, सो क्या क्या लिखेंगे हम? l इज द लेंथ, q इज द टोटल चार्ज। तो हम क्या करते हैं, इसका एक छोटा वाला इलेमेंट में हाँ ये वाला इलेमेंट में इलेमेंट लेंथ इलेमेंट बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं? लेंथ इलेमेंट। तो लेंथ इलेमेंट का कितना रहेगा? डी एल विल बी लेंथ ऑफ एल कितना आएगा? एल बेटा आएगा
बनेगा टोटल, इसको अगर मैंने काट लिया तो पूरा इसका एरिया बनेगा सर्कमफेरेंस, करेक्ट, दैट विल बी 2 पाई आर, समझ गए? इसके लिए क्या करेगा, सपोज इसके ऊपर मैंने चार्ज डाला, इसके ऊपर पूरा मैंने प्लस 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 करके चार्ज देता गया, बराबर, बट अभी क्या बन जाएगा, आई हैव अ चार्ज q, सो नाउ इन दिस केस व्हाट विल हैपन, q बन जाएगा मेरा टोटल चार्ज, l बन जाएगा सर्कमफेरेंस मतलब टोटल लेंथ, तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पे क्या बन जाएगा, bq will be equal to lambda bl, but मेरा l क्या है 2 पाई r, therefore dl कितना बन जाएगा, 2 पाई तो कांस्टेंट है, बराबर, l is 2 पाई r दिया था, तो उसका कितना बन जाएगा 2 पाई dl बन जाएगा, समझ गए? तो यही वैल्यू ऑफ l यहाँ पे डालेंगे, dq क्या बन जाएगा lambda into 2 पाई dr, इसको अगर हमने इंटीग्रेट किया therefore total charge on the ring, अगर मैंने कैलकुलेट किया total charge on the ring, अगर मैंने कैलकुलेट किया तो बेटा कैसा बन जाएगा, total charge on the ring कितना होगा, q बन जाएगा integration 0 to l lambda dl 1 of 0 to l 2 pi lambda dr बन जाएगा, तो मेरा q बेटा कितना हो जाएगा 2 पाई लैम्डा 0 टू r और dr, तो मेरा q कितना हो जाएगा 2 पाई लैम्डा r, बन गया, इसी वेक्टर को आप अलग तरीके से कर सकते हो, डायरेक्टली आपने n इज इक्वल टू आपने अगर 2 पाई r लिखा तो भी चलेगा, तो यहाँ पर डायरेक्ट आपका आंसर आएगा 2 पाई लैम्डा इनटू आर, समझ गए? ओके, तो यहाँ पे उसका लेंथ है उसको हमने किस टर्म में कन्वर्ट किया है, आर की टर्म में कन्वर्ट किया है, तो अगर आपको रिंग दे देंगे तो भी उसका लीनियर चार्ज डेंसिटी ही आपको देखना पड़ेगा, ओके, ऐसे ही आपके कुछ अलग अलग पॉइंट्स आ सकते हैं, उसके लिए क्या करते हैं वो भी देख लेते हैं, बिफोर दैट आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउट, बनाया आपने बेटा, तो अब इसके बाद क्या बन जाएगा, ऐसे ही कुछ स्पेसिफिक एग्जांपल हम ले लेंगे, ओके, तो मैं आपको होमवर्क देता हूं, आपके लिए हिंट देता हूं, इसके ऊपर आगे हम जाएंगे सरफेस चार्ज डेंसिटी के लिए, वहां पे भी प्रॉब्लम दे देंगे, ओके, तो सपोज बेटा आपको मैंने प्रॉब्लम मत दिया, होमवर्क वन, अब आयो square is
t microcoulomb. Then calculate linear charge density. ये आपका प्रैक्टिस के लिए भी दिया है, ये आपको निकालना पड़ेगा होमवर्क वन. क्या करना है पूरा आपको दिखा दूंगा. तो a circular ring of radius 5 cm is charged with charge कितना है आपका
hint आपको दिया है, so I'll be expecting from you to solve this problem. So I will suggest you to note this down. हो गया बेटा, अभी हम आगे जाओ, अभी जाते हैं सरफेस चार्जेस। सरफेस चार्ज कैसे चुने हैं? आपका अगर चार्ज पर यूनिट सरफेस चार्ज कितना हो जाएगा बेटा?
क्यू बन जाएगा सिग्मा इंटू एल एल डी बराबर हो गया। अभी आपको अगर मैंने सर्किल ले लिया फेस थ्री सर्क्यूलर प्लेन अभी देख लिया इसको डिस्क भी बोल सकते सर्क्यूलर प्लेन तो डिस्क अभी मैंने क्या किया सर्क्यूलर डिस्क दिया आपको अभी देख लीजिए डिस्क दिया जैसे आप रोटेशन में भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप हमने किया था इसका रेडियस दिया आर रेडियस दिया आर देयरफॉर एरिया कितना हो जाएगा ऑफ कोर्स पाई आर स्क्वायर और उसके ऊपर चार्ज है क्यू तो क्यू टोटल चार्ज कितना मिल जाएगा सिग्मा इनटू पाई आर स्क्वायर अगर उसका सिग्मा मालूम है तो नहीं तो सिग्मा कैसे निकालेंगे क्यू अपॉन ए स्क्वायर सिग्मा यहां पे कितना हो जाएगा क्यू अपॉन ए स्क्वायर ऐसे करते हैं यहां पे सिग्मा कितना हो जाएगा क्यू अपॉन लेंथ इनटू ब्रेड और यहां पे सिग्मा कितना हो जाएगा क्यू अपॉन पाई आर स्क्वायर ऐसे आप डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के लिए सरफेस चार्ज डेंसिटी कैलकुलेट कर सकते हो आपको कौन सा भी शेप दिया हो उसका सरफेस चार्ज डेंसिटी यू कैन कैलकुलेट बाय ऑब्जर्विंग दिस गेटिंग माय पॉइंट तो चलते हैं आगे की इसको पहले नोट डाउन करो हो गया बेटा ठीक तो बेटा अभी जाते हैं वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी ये अभी जाते हैं वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी तो बेटा वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी में वैसे ही है बाकी कुछ डिफरेंट नहीं मैंने जहाँ पे मैंने डी लिया था डी ए लिया था उसकी जगह आप ले लेंगे विल टेक वॉल्यूम डी वी तो अपना वही आंसर आए ओके थर्ड की जाते हैं अभी थर्ड की वो बन जाएगा वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी तो बेटा वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी में क्या बन जाएगा वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी में आपने अगर सपोज स्फीयर लिया दैट इज आर स्फीयर अगर स्फीयर ले लेते क्यूब लेते तो आपको दिखा सकता हूँ स्फीयर आपको एक स्पेशल केस करके देते ये दिख रहा है यस तो क्यूब लेते हैं क्यूब एक क्यूब लिया ऑफ साइड ए एंड वॉल्यूम बी तो v क्या लिया हमने वॉल्यूम ऑफ q और q क्या लिया हमने पूरा q इसको टोटल चार्ज दिया पूरा मिला इस वॉल्यूम v में जितना चार्ज हो इसको टोटल चार्ज बना देते हैं q टोटल चार्ज ऑन q तो अभी क्या बनाएंगे इसका भी एलिमेंट बनाएंगे तो बेटा इसका एलिमेंट कैसे बनेगा सिंपल है इस क्यूब को आप छोटा सा एलिमेंट बनाओ छोटा क्यूब करो उसको उस क्यूब में आप छोटा सा क्यूब ले लो वॉल्यूम कितना हो जाएगा इसका डीवी सो डीवी वॉल्यूम ऑफ एलिमेंट सेम है इसको बोलते हैं वॉल्यूम एलिमेंट वॉल्यूम एलिमेंट वॉल्यूम ऑफ एलिमेंट मिलेगा दिख रहा है बेटा डी क्यू क्या हो जाएगा चार्ज ऑन एलिमेंट बन जाएगा चार्ज ऑन एलिमेंट बन जाएगा समझ गए अभी करते हैं उसका कैलकुलेशन आपको मालूम है रो इज इक्वल टू डी क्यू बाय dv करेक्ट देयरफॉर dq कितना बन जाएगा आपका rho dv
therefore total charge on q, कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो आएगा q, q will be integration dq, sorry, तो बन जाएगा integration from 0 to v rho dv, so q हम कैसे लिख सकते हैं, rho into v. अब इसमें स्पेशल केस इसमें भी आता है, इसमें अगर स्पेशल केस आपको देखना है केस का क्या लिखेंगे, स्फीयर, स्फीयर ऑफ रेडियस आर, स्फीयर ऑफ रेडियस आर, ओके, वॉल्यूम कितना हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा 4 by 2 by r³. स्फीयर दिया है, पिछले एरिया में भी आप लिख सकते हो, सरफेस एरिया भी निकल सकते हो, 4 pi r² सर्कल का जैसे दिया था ना पाई आर स्क्वायर, वैसे स्फीयर का सरफेस, अगर स्फीयर के खाली सरफेस के ऊपर हमने लिया तो वो बन जाएगा 4 pi r², तो वो भी आपको आ सकता है, और ये आएगा 4 by 3 pi r³ तक है हमारे वॉल्यूम, है ना, तो उसका कितना आएगा, उसका रो आएगा क्यू अपॉन वी, रो बन जाएगा क्यू अपॉन वी, कितना आएगा क्यू अपॉन 4 by 3 pi r³ बाकी कुछ नहीं आता है आपको, स्फीयर का इतना ही किया तो भी चल सकता है आपको, सरफेस एरिया के लिए आपको ज्यादा लगेगा, लेंथ के लिए अलग अलग पैटर्न है, जो जैसे हम उसका सर्कल सर्कुलर रिंग किया, स्क्वायर किया, ट्रायंगल किया, वैसे सब कर सकते हैं, तो यहाँ पे बड़ा वेरी इंपॉर्टेंट इज दैट द टेक्निक इज सेम इफ यू आर टेकिंग लीनियर लैम्बडा dq/dl, हाँ तो dq कितना बन जाएगा लैम्बडा dl, तो q कितना बन जाएगा लैम्बडा इंटू l, l जितना है उधर डालो, आपको लैम्बडा अगर दिया है तो वो बच जाएगा, एरियल के लिए मतलब सरफेस के लिए क्या क्या बन जाएगा, सिग्मा इज इक्वल टू dq/dA, तो dq विल बी सिग्मा dA एंड योर q विल बी सिग्मा इनटू A, जो कुछ एरिया है उसको सिग्मा से मल्टीप्लाई करो, अगर सिग्मा चाहिए तो उल्टा करो, टोटल चार्ज ले लो उसको डिवाइड करो A से, अगर वॉल्यूम दिया तो उसके लिए वॉल्यूम आपका कैसे बनेगा, रो इज इक्वल टू dq/dv, सो dq विल बी रो इंटू dv, तो q कितना बन जाएगा रो इंटू वी, तो रो आपको मालूम रहेगा, वॉल्यूम जो कुछ है उस बॉडी का उससे मल्टीप्लाई किया तो आपका आंसर आ सकता है, तो आज के लिए मैंने जो पहले 3 होमवर्क दिए उसको ठीक से करो, इसके ऊपर का होमवर्क आपको मैं अभी देता हूँ, ओके, और एरियल एंड वॉल्यूम इसके ऊपर के होमवर्क 3 होमवर्क मैं आपको देता हूँ, आफ्टर दैट वी विल गो फॉर व्हाट इज मीन बाय इलेक्ट्रिक फ्लक्स, दैट वी विल गो फॉर नेक्स्ट, बिफोर दैट वी विल राइट द होमवर्क, ओके, so be ready for writing homework, before that I suggest you to note this down. हो गया बेटा, पॉज करके उसको नोट डाउन, अभी जाते हैं होमवर्क के, कंटिन्यूअस होमवर्क 4, अ सर्कुलर डिस्क ऑफ रेडियस 10 cm is given a charge if
surface charge density, ये थोड़ा उल्टा है, सरफेस चार्ज डेंसिटी आपको दिया है तो आपका चार्ज कितना आएगा ये हम सीखेंगे। ओके, ओके, सरफेस चार्ज डेंसिटी 0.2 कूलम पर मीटर स्क्वायर, देन calculate total charge on disk। इसलिए हमने चार्ज दिया नहीं, नहीं तो बच्चों का व्हाट्सएप आएगा सर आपने चार्ज दिया नहीं, चार्ज दे पूछा है टोटल चार्ज ऑन डिस्क, आपको समझ जाएगा क्या। नंबर 5, a cube of radius 5 cm is having volume charge density, volume charge density is kitna hai 10 coulomb per meter square, calculate टोटल चार्ज और एक क्यूब है सॉरी स्फीयर क्यूब दिया था उसका क्यूब दिया था साइड है ना स्फीयर क्यूब को रेडियस किसी को चार्ज ऑन स्फीयर व्हाट विल बी surface charge density in this case today yahan pe kya ho jayega cube ko kya diya hai humne volume charge density nikalne ke liye sorry uska volume charge density diya hai charge on the sphere nikalo baad mein uska surface charge density nikalo to yahan pe do problem solve karna padega समझ गए। होमवर्क 6, अ क्यूब, ये स्फीयर होगा अभी क्यूब सॉरी मैंने इस इधर स्फीयर को क्यूब बोल दिया है ना वैसे यहाँ पे क्या है क्यूब ऑफ साइज 5 सेंटीमीटर इज गिवन अ चार्ज 20 माइक्रोकूलम देन फाइंड नंबर 1 वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी ऑफ क्यूब पहले बार सेकंड में सरफेस चार्ज डेंसिटी कैलकुलेट कर सकते हो सरफेस चार्ज डेंसिटी ऑफ ईच फेस हर एक फेस का सरफेस चार्ज डेंसिटी कितना बनेगा वो भी आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। गेटिंग माई पॉइंट इजंट इट? ओके, सो आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन एंड कंप्लीट द होमवर्क देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट पॉइंट। बन गया बेटा? इसके बाद में हम जाएंगे एक नया कंसेप्ट एकदम फ्रेश आपको अभी इससे पहले आपने कभी भी उसका बेसिक भी सीखा नहीं होगा आज ही मैं आपको उसका इंट्रोडक्शन करवाने जा रहा हूँ। सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू पीपल ये आएगा तो पूरा रिक्वेस्टेड आप कर सकते हैं पूरा नहीं आएगा तो कॉस्ट थ्योरम भी आपको नहीं आएगा तो आज इसका पूरा जो डिस्कशन है वो पूरा करते हैं। ओके, वो आएगा आपका इलेक्ट्रिक फ्लक्स।
electric flux. ओके, अभी फ्लक्स का मतलब क्या है? तो फ्लक्स का मतलब क्या है वो दिखाने के लिए मैं आपको कुछ डायग्राम्स बना दिया। सपोज एक कंडक्टर लिया जिसका एरिया है ऑफ क्रॉस सेक्शन ए, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ द कंडक्टर। ओके, इस कंडक्टर को मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस किया। इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा है? सपोज इलेक्ट्रिक फील्ड एस। ओके, तो अभी इसके ये एरिया में से फील्ड लाइन कैसे निकलेगा? ऐसे निकलेगा, बराबर, करेक्ट। दूसरी केस, अगर मैंने सिलेंडर को ऐसे प्लेस किया, ओके, कंडक्टर को हमने सिलेंडर बने, कंडक्टर को ऐसे प्लेस किया, इलेक्ट्रिक फील्ड वैसे ही, तो अभी क्या हो जाएगा बेटा? यहां पे तो एरिया मेरा ऐसा है लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा है ऐसे, तो यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो एरिया वेक्टर के साथ कुछ तो क्या कर रहा है, एंगल कर रहा है। गेटिंग माय पॉइंट? ठीक है, तो यही हमें पढ़ना है इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का इफ यू वांट टू मेक द डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स उसको डिनोट करते हैं, इज डिनोटेड बाय लेटर फाइ। इफ इट इज इलेक्ट्रिक देन आई कैन से दैट फाइ ई, नो नीड टू राइट फाइ ई, but in your magnet also you are having magnetic flux, so you may denote that by phi b, that's why here we can denote it by phi e. okay, so electric flux kaise likhte hain? Denote karte phi c, phi electric. okay, so phi electric kaise dete hain? Suppose ye mera area hai, okay, ye mera area hai, तो आपको मालूम होगा, इम्पॉर्टेंट रिमेम्बर, ये आपको साइड में लिख के रखो, एक्चुअली क्या हुआ कोरोना के टाइम में लॉकडाउन था तब वेक्टर्स में ये कंसेप्ट सिखाया है, लेकिन आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू आर रिमेम्बरिंग दैट। ओके, तो मैं ऐसा समझ लेता हूँ आपको ये कंसेप्ट मालूम नहीं है और मैं आपको उसको दिखाऊंगा। तो सपोज मैंने एक रेक्टेंगल लिया, बराबर, जिसका लेंथ है एल और ब्रेथ है बी, बराबर। सपोज तो एरिया क्या आता है? एरिया आता है आपका वेक्टर, एरिया इज अ वेक्टर क्वांटिटी, तो उसको कैसे लिखते हैं? एरिया वेक्टर is given by length cross breadth or b cross breadth। तो यहां पे क्या बन जाएगा? ये जो पहले वाला है ये बन जाएगा एरिया ऑफ वन फेस, एरिया वेक्टर, एरिया वेक्टर ऑफ वन फेस, और इसको अगर दिखाने वो बन जाएगा एरिया वेक्टर ऑफ अदर फेस। तो आप मुझे बारे में सर ये क्या है, ये क्या फंडा है? देखो, सपोज कंसीडर आई हैव ओरिजिन हियर, ओके, आई हैव ओरिजिन हियर, और यहां पे मेरे दो वेक्टर हैं, ये मेरा वेक्टर एल है, ये वेक्टर बी है, इसको भी एल। अभी मैंने अगर एल क्रॉस बी किया तो मैं कहां से कहां जा रहा हूं? उसको ठीक से समझाने के लिए आपके सामने मैं क्या दे सकता हूं? मेरे पास अभी
कुछ प्लेट, हाँ मेरा किचन है उसको उससे दिखाता हूँ। देखो ये आपका सरफेस है बराबर, सब रेक्टेंगल है। सपोज ये उसका लेंथ है और ये उसका ब्रेड है, तो लेंथ के लिए मैं कैसे जाऊँगा, एक मिनट यहाँ से ऐसे नहीं, हाँ तो लेंथ में, लेंथ के लिए जाऊँगा मैं ऐसे, ब्रेड के लिए जाऊँगा ऐसे बराबर। तो L क्रॉस B, सॉरी L, हाँ L ऐसे, सॉरी A, एक मिनट ना, यहाँ पे L, L यहाँ पे मुझे रेक्टेंगल थोड़ा सा L यहाँ पे बन गया सॉरी, और B यहाँ पे। तो L क्रॉस B मतलब एरिया कहाँ का दिख गया आपको, इस साइड वाले, तो उसका एरिया वेक्टर कैसे आएगा, परपेंडिकुलर। ऑन द अदर हैंड अदर फेस का निकालना है तो उल्टा करो, B क्रॉस L लिखो, तो B ऊपर है, B क्रॉस L तो मैं क्या जा रहा हूँ, अंदर जा रहा हूँ, मतलब इसका जो पीछे वाला फेस है उसका ये वाला एरिया मुझे मिले। गेटिंग माई पॉइंट, ओके। इंपॉर्टेंट, एरिया वेक्टर इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू गिवन एरिया, या आपको ध्यान से पढ़ना, एरिया वेक्टर जो है वो क्या बन जाएगा, ऑलवेज परपेंडिकुलर टू गिवन एरिया। तो सपोज यहां पे मैंने ये एरिया लिया है, एरिया कितना ए है, एंड माय इलेक्ट्रिक फील्ड इज लाइक दिस, इलेक्ट्रिक फील्ड इज लाइक दिस, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये मेरा ई बन गया और ये बन गया एरिया ए। तो इस केस में क्या हो जाता है बेटा, देखा ठीक से देन यू गेट टू नो, क्या समझ आएगा आपको, क्या देखोगे उसको, मेरा एरिया ऐसे है तो उसका ये सपोज मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लिया बराबर, और एरिया बन जाएगा इस एरिया को परपेंडिकुलर, तो ये बन जाएगा एरिया वेक्टर, एंड दिस विल बी द एंगल बिटवीन एरिया वेक्टर एंड इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर। तो यहाँ पे क्या बन गया, ई क्या बन गया मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर, इसको ऐसे एरिया बन गया, ए क्या बन गया एरिया वेक्टर, और थीटा क्या बन गया एंगल बिटवीन ई एंड ए, समझ गए, ओके, एंगल बिटवीन ई एंड ए। तो अभी क्या हो जाएगा देखो, अभी मेरा डेफिनेशन कैसा है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स, तो फ्लक्स माने एक स्केलर क्वांटिटी, वो वेक्टर क्वांटिटी, उसमें वेक्टर है लेकिन फ्लक्स अपना है जो स्केलर क्वांटिटी है, समझ गए। तो फ्लक्स कैसे दिखता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स फाई इज ऑलवेज डॉट प्रोडक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड एरिया, सो इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैसे आता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स अगर चाहिए तो वो क्या है, डॉट प्रोडक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड एरिया, देयरफॉर इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज अ स्केलर क्वांटिटी, इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या बन जाएगा आपका एक स्केलर क्वांटिटी, इलेक्ट्रिक फ्लक्स बन जाएगा आपका स्केलर क्वांटिटी। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स बन गया स्केलर, तो बेटा उसका ऐसा यूनिट क्या आएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड एंड चार्ज, सो ऐसा यूनिट निकालते हैं अभी,
एसआर यूनिट, एसआर यूनिट क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड न्यूटन पर कूलम बराबर मल्टीप्लाइड बाय कूलम, सॉरी मल्टीप्लाइड बाय या मल्टीप्लाइड बाय कूलम, कूलम नहीं सॉरी मीटर स्क्वायर बराबर। तो कैसे आएगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम। सीजीएस यूनिट क्या आएगा, सीजीएस लिखने का जरूरत ही नहीं है एक्चुअली, लेकिन लिखते डाइन सेंटीमीटर स्क्वायर पर कूलम। तो ये आएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम, ये आएगा डाइन सेंटीमीटर स्क्वायर पर कूलम। तो फिर से इसका एक बार प्रैक्टिस करते हैं। हमने क्या सीखा बच्चों, वी हैव स्टडीड दैट इलेक्ट्रिक फ्लक्स फाई ई, सो द फ्लक्स इज अ क्वांटिटी विच विल गिव यू आइडिया हाउ मेनी नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स पासिंग थ्रू द गिवन एरिया। तो डेफिनेशन ऑफ फ्लक्स लास्ट में कैसे करेंगे, यहाँ पे डेफिनेशन ऑफ फ्लक्स भी बना देते हैं। तो यहाँ पे हम बनाते हैं डेफिनेशन ऑफ फ्लक्स। तो बेटा डेफिनेशन ऑफ फ्लक्स क्या होता है ना, डेफिनेशन ऑफ फ्लक्स, डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या बन जाएगा, इट इज द नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स पासिंग थ्रू द गिवन एरिया। गिवन एरिया में से कितना नंबर ऑफ फील्ड लाइन्स पासिंग थ्रू गिवन एरिया, इसका एक रफ जजमेंट है। That rough judgment is always given by electric flux. समझ गए बेटा, I will suggest you to note this down. ये एरिया वेक्टर वाला है, वो वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको उसको याद रखना है ओके। अभी हम निकलते हैं केसेस के, अलग अलग केस के लिए क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे हम फ्लक्स के लिए फॉर्मूला भी लिख सकते हैं, कैसे लिखेंगे हम देखो बेटा, ठीक हम आगे जाते हैं। इलेक्ट्रिक फ्लक्स मैंने कैसे लिखा, पाई ई इज इक्वल टू ई डॉट A. Therefore, can I write phi E equals magnitude of E, magnitude of A into cos of the angle between them. तो किस चीज के लिए, सपोज ऐसा एरिया है मैंने अभी सिखाया आपको, ये बन जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ये बन जाएगा एरिया वेक्टर, ये बन जाएगा एंगल थीटा। तो केस वन, थीटा इज इक्वल टू जीरो। अभी थीटा जीरो का मतलब क्या है, आपका इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को परपेंडिकुलर है, मतलब वो एरिया वेक्टर को पैरेलल। सो इलेक्ट्रिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, इसी को लिखते हैं दैट इज इलेक्ट्रिक फील्ड इज पैरेलल टू एरिया। आई होप यू हैव अंडरस्टूड, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को परपेंडिकुलर है लेकिन अपने एरिया को कैसे है, पैरेलल है बराबर। तो वो देख लीजिए, सपोज मैं क्या किया, ये मेरा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे बन जाएगा ऐसे, और इसका एरिया भी कैसे बन जाएगा, एरिया ऐसे बन जाएगा, तो एरिया वेक्टर भी वैसे बन जाएगा। तो थीटा कितना बन गया, जीरो, कॉस जीरो आता है वन। फाई कितना आएगा, फाई आपका आएगा सिंपली फाई ई डिग्री
magnitude of E, magnitude of A, cos 0, y का 1. So last year आपको क्या आएगा? Phi E is equal to E A. This is called as maximum value of flux. This is called as maximum value of flux. तो हम जाते हैं केस टू में. केस टू में सपोज उल्टा थीटा इज पाई बाय 2, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड इज पैरेलल टू एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन. पैरेलल टू एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तो कैसे निकाल सकते हैं? मैंने अगर ऐसे एरिया लिया इलेक्ट्रिक फील्ड में कैसे एरिया को पैरेलल है लेकिन एरिया वेक्टर को परपेंडिकुलर है. इसका एरिया वेक्टर कहाँ बनेगा? कि एरिया वेक्टर बनेगा यहाँ बराबर. तो थीटा बन गया पाई बाय 2. आपको मालूम है कॉस पाई बाय 2 जीरो आता है ना. तो मेरा फ्लक्स भी कितना बनेगा? सॉरी फ्लक्स भी कितना बनेगा बेटा? पाई ई विल बी मैग्नेट ऑफ ई इंटू मैग्नेट ऑफ ए इंटू कॉस पाई बाय 2 दैट इज जीरो. साइलेंट जीरो फ्लक्स, नो फ्लक्स. ओके, इस एरिया के एरिया से नो फ्लक्स विल बी गेट वी आर गेटिंग नो फ्लक्स वी आर गेटिंग. ये होगा मैक्सिमम, ये हो गया मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फ्लक्स. सो थीटा जीरो, फ्लक्स इज मैक्सिमम. थीटा पाई बाय 2, फ्लक्स इज जीरो. अभी लास्ट केस है केस 3. इफ थीटा इज इक्वल टू पाई, थोड़ा पाई का मतलब क्या है? पाई का मतलब सपोज मैंने ऐसा एरिया लिया बराबर, इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पे लेकिन मैंने उसका बैक साइड लिया एरिया वेक्टर लिया और एरिया वेक्टर यहां पे मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड, तो उसके चलते थीटा मेरा आएगा पाई और कॉस का आएगा माइनस 1. तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर इज एंटी पैरेलल टू एरिया वेक्टर एंड परपेंडिकुलर टू एरिया. तो उसके केस में क्या हो जाएगा? पाई ई विल बी मैग्नेट ऑफ ई मैग्नेट ऑफ ए कॉस पाई, कॉस पाई आएगा माइनस, पाई ई आएगा माइनस ई ए. ये हो गया मिनिमम वैल्यू ऑफ फ्लक्स. इसको बोलेंगे मिनिमम वैल्यू, इसको बोलेंगे मैक्सिमम वैल्यू. और ये बन जाएगा जीरो. आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाट इज मीन बाय इलेक्ट्रिक फ्लक्स. तो बेटा इस चीज़ का आपको ठीक से पढ़ाई करना पड़ेगा. जब हम डाउट सेशन में आएंगे तो आपको अगर कुछ डाउट है तो आप देख सकते हो. आई हैव सीन द व्यूज, दे आर नॉट मोर देन 25, 28. इफ आई एक्सपेक्ट ईच एंड एवरीबडी इज एटलीस्ट वॉचिंग वन टाइम द वीडियोज, देन दैट काउंट मस्ट बी 30+. Because myself, on my other account, YouTube account, I watch that while sharing and all. So that view comes. Some other teachers, whenever they may be sharing the video, sometimes they may be clicking that view also. Our integrators, our principal, any others, or my colleagues, that all, my authorities and my colleagues, they may be also watching the lecture. What is going on? Is it on the time? What are students doing? Okay. So those 10 views keep aside. So out of 28, 20, 25, 10 views are aside. Then remaining are 15 views.
मतलब मैं बोल सकता हूँ 15 बच्चे देखते हैं। अभी उस 15 व्यूज में भी कोई कोई बच्चे हैं वो 2-3 बार देखते हैं, तब ये 15 में से अगर मैंने 3 ने डिवाइड किया 15 को, तो 5 या 6 बच्चे मेरा वीडियो उस टाइम पे देखते हैं। द मीनिंग ऑफ दिस इज आपका पढ़ाई टाइम पे नहीं चल रहा है, मतलब आप पहले पहले वाले, क्योंकि अभी मैं भी मेरे पहले वीडियो को व्यू बढ़ने लगा, आप देख रहे हो, आई नो दैट यू, आई ट्रस्ट यू, लेकिन क्या है आप तीसरा वीडियो देख रहे हैं, चौथा वीडियो देख रहे हैं, सो यू आर नॉट एबल टू कम ऑन टाइम। मेरे साथ नहीं हो, मेरे पीछे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, मेरे पीछे ही आना चाहिए आपको, लेकिन एकदम दूर नहीं ना, मेरे साथ साथ आना चाहिए, तो मेरे पीछे मत आओ, मेरे साथ साथ चलो। यही सेंटेंस आपको मैथ्स के सर ने भी बोला है, केमिस्ट्री के सर ने भी बोला है, कि हर एक सब्जेक्ट को साथ साथ कंप्लीट करने का ट्राई करो। आई नो दैट हाँ सर हैज इंटीमेटेड यू फॉर एवरी सब्जेक्ट टू डू दैट। आपको क्या लगता है हम सब क्या चल रहा है, वो सब लोग देखते हैं कैसे चल रहा है, कितने बच्चे आते हैं, ठीक है। आई एम नॉट अनसेटिस्फाइड, आई एम सेटिस्फाइड, बट स्टिल इफ द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स विल इंक्रीज वॉचिंग द लेक्चर देन दैट विल बी फ्रूटफुल फॉर यू पीपल। पहले ही हम लॉकडाउन में ऑनलाइन सब कर रहे हैं, तो आपके साथ मैं जुड़ा नहीं हूँ, जुड़ने का वो अलग होता है, आप डाउट सेशन में भी आते नहीं हो, मैंने नोट डाउन करके रखा है कौन बच्चे डाउट सेशन को आते नहीं है, एक्सपेक्टेशन बहुत है आपकी, सर ने ये करना चाहिए, सर ने वो करना चाहिए, पहले आप देखो आप क्या कर रहे हो। हाँ अगर आप पूरा क्लास रेगुलर वॉच कर रहे हैं लेक्चर्स, हाँ कभी कभी लेट हो सकता है, मेरे साइड से भी जैसे लेट हो सकता है, आपका भी हो सकता है, लेकिन एटलीस्ट ट्राई टू वॉच देम, ओके। आपके लिए इतना नॉलेज का खजाना इतना कोई नहीं सिखाएगा आपको बेटा, बाहर जाके देख लो, कौन से भी चैनल पे कौन से भी वीडियो निकाल के देखो, इतना डिटेल में शांति से आराम से कोई नहीं पढ़ाएगा, फटाफट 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 थोड़ा बताएगा भूल जाएगा, क्योंकि उनको बहुत चीज़ें कवर करनी होती है। मेरे को कुछ प्रॉब्लम नहीं, मेरे को जो 1.5-1.5 घंटा जो कुछ मिलता है, 1 घंटा 1.25 घंटा, उसमें मेरे को आपको ठीक से एज पर द लेक्चर बताना पड़ता है। तो देखो अभी क्या है आपका डिसाइड, ठीक है बेटा, टुमारो अगेन वी विल कम विथ नेक्स्ट पॉइंट एंड सब प्रॉब्लम्स ऑन दैट, टिल दैट स्टे होम, स्टे सेफ एंड स्टे ट्यून विथ फिजिक्स, थैंक यू, बाय बाय।